उत्तर प्रदेश की सियासत में कफ सिरप का मामला गर्माता नजर आ रहा है, जिसे लेकर सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने भाजपा पर निशाना साधा है। अखिलेश यादव ने तंज कसते हुए कई सवाल खड़े किए हैं। ऐसे में ये माना जा रहा है कि इस मुद्दे पर बयानबाजी का दौर शुरू हो सकता है। अखिलेश यादव ने एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा, कफ सिरप का नाम आते ही उत्तर प्रदेश भाजपा सरकार को खांसी क्यों आ रही है? कफ सिरप मामले में कार्रवाई के नाम पर मुख्यमंत्री कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो कम से कम मुख्यमंत्री बनकर ही मुख से कुछ तो बोल दें। मुख्यमंत्री जी का कफ सिरप के अरबों के घोटाले में मोक बन जाना जनता के बीच नई आशंकाओं को जन्म दे रहा है।